एक छोटे से गांव में सरस्वती अम्मा अकेली रहती थीं। उनका एक ही सहारा था, उनका प्यारा तोता। ये सुनकर मिट्ठू तुरंत आसमान में उड़ गया और हर घर के बाहर बोला, अम्मा अकेली हैं, उनसे मिलने चलो। कुछ ही देर में पूरा गांव अम्मा के घर पहुंच गया। अम्मा की आंखों में खुशी के आंसू आ गए। उन्होंने मिट्ठू को गले लगाकर कहा, तू ही मेरा सच्चा दोस्त है।